दोस्तों, सांप चिड़िया के अंडों को बिना देरी किए निगल जाता है, लेकिन इस चिड़िया के अंडों को चाहकर भी कुछ नहीं कर पाता, क्योंकि पेंडुलिन टिट नामक ये चिड़िया अपना घोंसला पेड़ की टहनी पर लटकता हुआ बनाती है ताकि कोई शिकारी वहां न पहुंच पाए। लेकिन फिर भी कोई सांप किसी तरह उसके घोंसले तक पहुंच जाए तो भी उसे वहां अंडे नहीं मिलते हैं, क्योंकि घोंसला खाली होता है, लेकिन सिर्फ सांप के लिए। चिड़िया के अंडे घोंसले में ही होते हैं, लेकिन कहाँ, आइए देखते हैं। दोस्तों, चिड़िया अपने घोंसले में जाने के 2 रास्ते बनाती है, जिससे 2 अलग अलग कमरों में जाया जा सकता है, जिसमें एक कमरा खास तौर पर सांप को बेवकूफ बनाने के लिए बनाती है। इसका रास्ता हमेशा खुला रहता है। वहीं दूसरा कमरा, जिसका जाने का रास्ता छिपा हुआ होता है, उसमें चिड़िया के बच्चे सेफ रहते हैं, क्योंकि सांप को नहीं पता होता है कि घोंसले में एक सीक्रेट कमरा भी है।